जो डंडा वाड़ा बेना उठा कर रखा है हमारी पुलिस पारू का हमें यार नर्मदा पुलिस ने हमें हमारी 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 पुलिस ने

पार्किंग की भी ठीक से व्यवस्था नहीं है बैठने की जगह नहीं है लोगों के लिए तो हम सिर्फ उसी प्लॉट में फेंसिंग कराना चाह रहे हैं ताकि थोड़ा हम दोनों पे, के, दोनों पे, हम उन लोगों को मार्किंग्स कर, कर नंबरिंग करके वही पे लॉरी लगाने की जगह दे रहे हैं हम उनको कहीं विस्थापित भी नहीं कर रहे वहीं पे हम एक बार उसका पेंट का मार्किंग वगैरह हो जाए उसके बाद हम उनको वहीं पर जगह देने वाले यही हमारा प्लान है यही मैंने उन्हें कन्वे की अच्छा दुकान वालों को भी नोटिस दिया वो नगर पालिका के अंडर नहीं आता है वो कलेक्टर सर ने मामलतदार को बोला है करने को तो वो वहां से हो रहा है उसका है। क्या क्या डेवलपमेंट होगा मंदिर में हर रोज आठ से दस हजार लोग आते हैं श्रद्धालु आते हैं नवरात्रि के टाइम पे स्पेशली फेस्टिवल्स के टाइम पे काफी भीड़ रहती है यहाँ पर तो हम बस एक व्यवस्थित जगह बनाना चाह रहे हैं एक थोड़ा न्यूटिफिकेशन कह लीजिए चाहे थोड़ा लोगों को अच्छा लगे कि वो आए तो उनके पास खुली जगह भी हो खाने पीने की व्यवस्था भी बेटर हो और उनके पास बैठने की भी जगह हो

जितना मुझे पता है कोई नुकसान हुआ नहीं है बाकी अगर कोई हुआ है तो मैं चकासनी कराकर और उसके बाद में हम उसका जैसे भी निराकरण रहेगा वो करना बोला है की एक लाइज ऐसी पच्चीस हजार का नुकसान हुआ है तो मिलना चाहिए वो तो जो हम तपास करा लेते हैं उसके हिसाब से जो निकलेगा अभी फिगर्स पे तो मैं कुछ कोट नहीं करना बाहरी लोगों ने बोला है तीन दिन के लिए हमको बोला है गुरुवार तक में लड़े रखने के लिए ये सही है जी हमने कहा है कि हमें दो तीन दिन का समय दीजिए वहाँ पर जो हम आ, मार्किंग का डिमार्केशन का काम कर रहे हैं वो एक बार पूरा हो जाए उसके बाद हम इनको वहीं पर जगह देने वाले हैं यही शुरू से हमारा प्लान है। आपका मैं असिस्टेंट आपका कलेक्टर, आपका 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 कलेक्टर अंडर ट्रेनिंग मुस्कान डाल।